एक गांव में दादी अकेली रहती थीं। उनके पास एक छोटा सा पालतू कुत्ता था जिसका नाम था टॉमी। टॉमी हमेशा दादी के साथ रहता, खेत तक जाता और रात को उनके घर की रखवाली करता। एक रात गांव में चोर आए। चोर चुपके से दादी के घर में घुसने लगे। टॉमी ने भौंकना शुरू कर दिया और दादी को जगा दिया। दादी ने लाठी उठाई और बाहर निकल आईं। चोर भागने लगे, लेकिन टॉमी ने उनका रास्ता रोक दिया। गांव वाले शोर सुनकर इकट्ठा हो गए और चोरों को पकड़ लिया। दादी ने टॉमी को गले लगाकर कहा, अगर तू न होता तो आज सब चोरी हो जाता। उस दिन से गांव के लोग